हेलो दोस्तों, अगर आप भी कोई भी रील्स देखते हो इंस्टाग्राम पे, उस पे आपको साउंड नहीं सुने आ रहा है। आप कोई भी रील देखते हो या आप कोई भी वीडियो देखते हो या आप अपना कोई भी रील्स अपलोड करते हो, उस पे भी आपको साउंड नहीं आ रही है। अगर आप कोई वीडियो को आप सेव कर लेते हो गैलरी में, उसमें भी आपको साउंड सुने नहीं देता है, मतलब उसमें साउंड ऑफ हो जाता है। या आप कोई भी रील देखते हो, वीडियो देखते हो इंस्टाग्राम पर उसमें आपको साउंड नहीं आता है। तो आज मैं आपको बताऊँगा इस प्रॉब्लम को आप कैसे फिक्स कर सकते हो, जिससे आप अपने कोई भी रील देखोगे तो आपको साउंड आ जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कैसा क्या करना है। तो सबसे पहले बिना वीडियो को स्किप करे, वीडियो को आपको देखना होगा तभी आपकी ट्रिक वर्क करेंगी। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने प्ले स्टोर में जाके आपको ये देखो यहाँ सर्च करना है और आपको सर्च करना है इंस्टाग्राम। देख सकते हो मैं इंस्टाग्राम सर्च कर देता हूँ। इसको इंस्टाग्राम को सर्च करने के बाद आपको देन इसको अपडेट कर लेना है। इसको अपडेट करने के बाद आपको यहाँ क्या करना है, आपको ज्वाइन द बीटा प्रोग्राम है, इसे ज्वाइन कर लेना है। देन आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अगर नहीं होती है तो भी मैं आपको बताता हूँ आगे क्या करना है। देन आपको जाना है अपने इंस्टाग्राम में, जो आपको इंस्टाग्राम में प्रॉब्लम हो रही है सिंपल से जाना है। इसके बाद आपको चले आना अपने प्रोफाइल पे। उसके बाद ऊपर आपको 3 लाइन का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे क्लिक कर देना है। देन आपके इसमें काफ़ी सारे सेटिंग्स खुल जाती है। अभी आपको इसमें क्या करना है, एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा आपको नोटिफिकेशंस का। सिंपल सा नोटिफिकेशंस ऑप्शन में जाके आपको पुश नोटिफिकेशन को आपको क्या करना है, आपको 15 मिनट के लिए ऑफ कर देना है। सिंपल सा 15 मिनट के बाद आपके सारे नोटिफिकेशन खुद ब खुद ऑन हो जाएंगे, आपको कुछ जरूर करने की ज़रूरत नहीं है। देन आपको पोस्ट स्टोरी एंड कमेंट पर क्लिक करके आप इसे क्या करना है, लाइक्स को फ्रॉम एवरीवन पे क्लिक करके देन इसको बैक करना है। और उसके बाद आपको इसमें जो भी आपको परमिशन मांग रहा है ना, ये अलाउ नोटिफिकेशन की, ये 15 मिनट के बाद ऑन हो जाएंगी तो ये ऑटोमेटिकली ले लेगा। देन उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और इसमें आपको क्या करना है, फ्रॉम इंस्टाग्राम करके आपको यहाँ क्या करना है, आपको ऑप्शन मिलेगा देखो सपोर्ट रिक्वेस्ट, इसको ऑन करना है। देन इसके बाद भी आपको बैक लेना है। ये ऑटोमेटिकली आपका जो ऊपर हो रहा है ना, ये ऑटोमेटिकली नीचे हो जाएगा। सिंपल से इतना करने के बाद आपको बैक लेना है। बैक लेने के बाद नीचे आपको स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करते करते आपको यहाँ काफ़ी सारे ऑप्शन दिए गए हैं। अभी आपको क्या करना है, नीचे क्लिक करके एक ऑप्शन मिलेगा आपको, देखो यहाँ देखो डाटा यूजेज एंड मीडिया क्वालिटी। इसको आपको डाटा सेवर पे क्लिक करके वाईफाई ऑनलाइन पे क्लिक करके सेलुलर एंड प्लस वाईफाई पे क्लिक करके इसे ऑफ कर देना है। देन उसके बाद आपको इसको नीचे स्क्रॉल करके अकाउंट टाइप एंड टूल्स में जाके आपको क्या करना है, स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट पे कन्वर्ट कर देना है। जो भी आपका अकाउंट है ना, उसको आपको प्रोफेशनल में कन्वर्ट करना होगा। देन आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। अगर आपको प्रोफेशनल अकाउंट पसंद नहीं है, आपका प्राइवेट अकाउंट है, देन इसको आपको करके डबल आपको अपना प्राइवेट अकाउंट कर देना है। कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपका अकाउंट यहाँ से सिंपल सा जैसा को वैसा हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएंगी। तो इससे 100% प्रॉब्लम फिक्स होती है। क्रिएटर पे क्लिक कर देना है। देन इसको आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा और इसके बाद आपको यहाँ ओके पे क्लिक करके इसे आपको क्लोज करके डबल नेक्स्ट पे क्लिक करके नॉट नाउ पे क्लिक कर देना है और इसे यहाँ से क्लोज कर देना है। देन उसके बाद आपको ऊपर 3 डॉट पे डबल क्लिक करके सेटिंग्स एंड प्राइवेसी में चले आना है और उसके बाद आपका यहाँ से जो भी अकाउंट है आपका क्रिएटर में कन्वर्ट हो चुका है। देन उसके बाद आपको जाना है आपको हेल्प वाले ऑप्शन में। हेल्प वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको रिपोर्ट ऑफ प्रॉब्लम पे क्लिक करके आपको रिपोर्ट ऑफ प्रॉब्लम पे क्लिक कर देना है। देन उसके बाद नीचे एक ऑप्शन मिलेगा डोंट इंक्लूड एंड कंटिन्यू, इस पर क्लिक करके आपके इसमें एक स्क्रीनशॉट आ जाएगा। सिंपल से इसको आपको क्लोज कर देना है। देन इसके बाद आपको जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, वो टेक्स्ट आपको लिखना होगा। देख सकते हो टेक्स्ट मैंने क्या लिखा है, देख सकते हो ये आपको जो भी टेक्स्ट है ये आपको सेम टू सेम लिख देना है। सेम लिखना है आपको बिना कोई इसको आपको गलती करे। देन उसको आपको सेंड पर क्लिक कर देना है। आपको इतना टेक्स्ट कर लेते हो तो मैं आपको 102% गारंटी देता हूँ कि आपके इसमें ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएंगी। ये जो भी बग है ना, ये आपको फिक्स हो जाएगा। इतना करने के बाद आप अपनी कोई भी रील्स चला लो, आपके ऐसे इसमें कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएंगी, सारा साउंड आपको सुनाई आएगा। देन अगर आपको फिर भी आती है प्रॉब्लम तो लास्ट एंड वर्स्ट देखो आपको मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आपको मोबाइल के सेटिंग्स में चले आना है। आपको मोबाइल सेटिंग्स में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल करके साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके आपके जो मीडिया है ना, ये देख सकते हो इसमें आपको सारे वॉल्यूम दिए जाते हैं। तो जब आपका मीडिया है ना, तो इसको आपको सारा इसको आपको ऑल पे क्लिक कर देना है। देख सकते हो आपको इसको फुल ऑन कर देना ऑन। जब इसको ऑन कर दोगे ना तो आपकी जो भी प्रॉब्लम है ना वो फिक्स हो जाएंगी। अगर आपका ये ऑफ होगा तो आपको साउंड नहीं सुनाई देगा, इसको आपको ऑन कर देना है तो फिर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम फिक्स कर सकते हो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।